बाइक के व्हील से आवाज़ आ रही है और वो अपने ब्रेक शू भी चेंज करवाया, उसके बावजूद आवाज़ नहीं रुक रही है। बहुत ही आसान और मुफ्त तरीका है। आप इस तरह से उसकी जो सैंड पेपर लेके बाइक को पहले गियर में डाल के तो थोड़े से एक्सीलेटर पर इस तरह से सैंड पेपर रख के तो आप इसको साफ़ करें और ये आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। आपकी ब्रेक भी ठीक रहेगी और आपका फ़ायदा ये होगा कि आपको पैसे खर्च नहीं करने पड़ेंगे। इस तरह से आप उसके हब को आप देख सकते हैं, अंदर से बिल्कुल साफ़ सुथरा हो चुका है।